टर्म्स रिलेटेड टू साउंड, साउंड से रिलेटेड क्या क्या टर्म्स आते हैं, साउंड वेव से रिलेटेड एक्चुअली यहाँ बोल सकते हैं। तो साउंड वेव से सबसे पहला टर्म जो आता है दैट इज ऑसिलेशन। सो टू एंड फ्रो मोशन में ये कंप्लीट एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक वापस पहुंचना और फिर वहां से वापस मीन पॉइंट तक पहुंचना। अब ये मीन पॉइंट क्या है वो देखते हैं। ये ए जो पॉइंट आप देख रहे हैं दैट इज द मीन पॉइंट, जहां ये पेंडुलम स्टार्टिंग में रहा होगा। ओके, उसके बाद जब हम इसको हिट किए तो ये अगर हम इस साइड से हिट कर रहे हैं तो ये पहले इधर जाएगा और फिर ये इस साइड जाएगा और फिर ये यहाँ तक पहुंचेगा। तो ये कंप्लीट वेव फॉर्मेशन हुआ। ठीक है, सो एक कंप्लीट वेव फॉर्मेशन को वन ऑसिलेशन बोल सकते हैं। ऑसिलेशन इज डिफाइंड एज द प्रोसेस ऑफ रिपीटिंग वाइब्रेशंस ऑफ एनी क्वांटिटी और मेजर अबाउट इट्स इक्विलिब्रियम वैल्यू इन टाइम। ऑसिलेशन होना मतलब कि एक पर्टिकुलर टाइम पे कोई चीज का रिपीटेडली होना, ठीक है, और नंबर ऑफ टाइम्स होना बोल सकते हैं, या एक बार भी होता है तो वन ऑसिलेशन बोल सकते हैं। फिलहाल तो यहाँ अगर हम एक बार हिट करेंगे तो ये मल्टीपल टाइम इधर से उधर होता रहेगा। ठीक है, कुछ समय तक ये चलता रहेगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये किस तरह से एक वेव फॉर्मेशन करता है। ऐसे देखने में तो नहीं पता चलता, जैसे यहाँ पे पहले देखते हैं तो ये बस सिंपल इधर से उधर हो रहा है, कुछ पता नहीं चल रहा है कि कोई ये वेव बना रहा है। ओके, बस इतना पता चल रहा है कि ये मूवमेंट कैरी ऑन चल रहा है, इधर से उधर टू एंड फ्रो मोशन चल रहा है। बट यहाँ अगर हम देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि अगर नीचे इसका ग्राफ पेपर रख दिया जाए तो किस तरीके से ये एक वेव बनाता है। ठीक है, वेव का फॉर्मेशन बनाता है। ये सेम टाइप ऑफ वेव है जैसा हमने साउंड वेव में देखा था, तो इसीलिए पहले हम इसको पढ़ रहे हैं कि ऑसिलेशन किस तरीके से होता है। तो एक राउंड, एक वेव का कंप्लीशन जब ये करता है, एक वेव कंप्लीट करता है मतलब कि मीन पोजीशन से ये एक्सट्रीम पोजीशन, इस पॉइंट को एक्सट्रीम बोलते हैं और इस पॉइंट को एक्सट्रीम बोलते हैं। सो मीन पोजीशन से जब ये एक्सट्रीम पोजीशन तक पहुंचता है, फिर ये दूसरे एक्सट्रीम पोजीशन तक पहुंचता है और फिर ये वापस मीन पे पहुंचता है, तो इसका एक वेव फॉर्मेशन कंप्लीट होता है। ओके, सो दिस इज कॉल्ड वन ऑसिलेशन, इसको वन ऑसिलेशन बोलते हैं और फिर ये मल्टीपल टाइम होता रहता है। एंड यहाँ पे तो देख रहे हैं कि ये पेंडुलम कंटिन्यूसली मूव कर रहा है, बट एक्चुअल में ऐसा नहीं होता। एक्चुअल में बिकॉज एयर में फ्रिक्शन होता है, तो जब पेंडुलम मूवमेंट स्टार्ट करता है फिर वो धीरे धीरे स्लो होने लगता है। ओके, तो उसको हम लोग डम्प्ड वाइब्रेशन बोलते हैं, मतलब वाइब्रेशन स्लो हो रहा है और धीरे धीरे खत्म हो रहा है। साउंड का भी सेम होता है, हम जितना दूर रहेंगे साउंड धीरे धीरे उतना स्लो हमारे तक पहुंचेगा, चाहे कोई कितना भी जोर से बोला हो। डिस्टेंस मैटर करता है साउंड के केस में। बहुत ज़्यादा दूर है तो साउंड सुनाई भी नहीं देगा, मतलब पहुंचेगा भी नहीं हमारे तक। तो क्योंकि यहाँ पे एयर का फ्रिक्शन है, क्योंकि उसको कोई ना कोई मीडियम चाहिए, जनरली एयर, कोई ना कोई मीडियम तो चाहिए साउंड को ट्रैवल करने के लिए। तो उसका मॉलिक्यूल्स के बीच में कुछ ना कुछ फ्रिक्शन होगा, आपस में टकराव की वजह से कुछ ना कुछ एनर्जी लॉस हो जाता है। तो वो लॉस की वजह से फाइनली एट अ टाइम या एक ऐसा टाइम आता है जहाँ पे साउंड वेव्स एकदम खत्म हो जाता है।